फ्रेंड्स, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बगल में बेल बटन जरूर दबाएं ताकि आपको मेरी हर नई रेसिपी की जानकारी मिलती रहे। नमस्ते दोस्तों, हनी की रसोई से आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए राजस्थानी घेवर लेकर आई हूँ, जो कि स्वाद में बहुत लाजवाब होता है। और इसे बनाना वैसे तो बहुत आसान है अगर आप प्रॉपर टेक्निक अगर अपनाते हैं तो। और एकदम परफेक्ट आप देख सकते हैं, बिल्कुल जालीदार घेवर मेरा बनकर तैयार हुआ है और टेस्ट में भी बहुत अच्छा है, कुरकुरा है। तो चलिए देखें हमने इसे किस तरह से बनाया है। ये राजस्थानी घेवर बनाने के लिए हमने यहाँ पर 2 कप मैदा लिया है। इसके अलावा 1/4 कप एकदम चिल्ड दूध लिया है, बिल्कुल ठंडा दूध। और सेम कप के नाप से हम लोगों ने 1/4 कप देशी घी लिया है। और फ्रेंड्स, इसी कप के नाप से ही हमने मैदा भी लिया है। और यहाँ पर 1 नींबू का रस मैं ले रही हूँ, कुछ आइस क्यूब्स हैं। और सेम कप के नाप से 4 कप हम लोग चिल्ड पानी लेंगे, एकदम बिल्कुल ठंडा पानी। अब सबसे पहले एक बाउल में हम अपना देशी घी यहाँ पर डाल देंगे। अब इस देशी घी में हम यहाँ बर्फ के टुकड़े हैं वो डालेंगे। फ्रेंड्स, आपको ये प्रोसेस आपके हाथों से ही करना पड़ेगा, तो आप अपने हाथ अच्छे से वॉश करके उसके बाद ये प्रोसेस करें। और इसे हमें इस सर्कुलर मोशन में घुमाते हुए इसको तब तक फेंटना है, तब तक विस्क करना है जब तक कि हमारा देशी घी एकदम सफ़ेद ना हो जाए और बिल्कुल क्रीमी फॉर्म में ना आ जाए। करीब इसमें 2 मिनट का समय लगेगा। आप इसको इसी तरह से मिक्स करते जाएं, फेंटते जाएं। आपका घी एकदम से क्रीमी और एकदम से जो क्रीम होती है उस वाली फॉर्म पे आ जाएगा। ये देखिए, आपको इस तरीके से घुमाते हुए इसे बिल्कुल अच्छे से रब करते हुए बर्फ के साथ में फेंट लेना है। ये देखिए, हमारा घी एकदम क्रीमी हो चुका है, सफ़ेद हो चुका है। अब ये जो बर्फ़ के टुकड़े हैं इन्हें हम फेंक देंगे और इन्हें आप लोग निकाल दीजिए। और बस हमारा जो घी है वो रेडी हो गया। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा घी एकदम अच्छे से क्रीमी हो चुका है। अब हम इस पे थोड़ा थोड़ा सा करके मैदा डालते जाएंगे और इसको मिक्स करेंगे। आप 4-5 चम्मच मैदा डालेंगे, उसके बाद आपको लगेगा ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, डो फॉर्म पे आने लगा है, तब आप इसमें दूध डालें। थोड़ा सा दूध डाल के मिक्स करें, फिर आप मैदा डालें, फिर आप दूध डालें। इस तरीके से हमें अपना पूरा दूध इसमें अच्छे से दूध और मैदा मिक्स करना है। और ध्यान रहे, जो दूध आप इस्तेमाल करेंगे वो एकदम चिल्ड हो, एकदम ठंडा दूध हो। ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा ये मिक्सचर रेडी हुआ है, अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे और एक विस्क की हेल्प से या एक चम्मच की हेल्प से आप इसे मिक्स करते जाएं। थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएं और इसका एकदम चिकना और बिना गुठली का, हमने लम्प फ्री हमें बैटर तैयार करना है, उसमें एक भी गुठली ना रहे। और ध्यान रहे, यहाँ हम जो पानी इस्तेमाल कर रहे हैं वो एकदम चिल्ड है और 4 कप हमें पानी का इस्तेमाल करना है। टोटल 4 कप हमें पानी इसमें लगेगा। बस अभी हम इसको मिक्स करते जाएंगे थोड़ा थोड़ा। और हम अपने सारा, ये देखिए, ये मैं 2 कप पानी का डाला है। ये हमारा 3रा कप पानी का। पानी बिल्कुल चिल्ड है और हमें इसको लगातार मिक्स करते हुए इसको घोलते रहना है। और ये हमारा 4था कप पानी का। इस तरह से हमें 4 कप पानी लेना है। टोटल हमारा 2 कप मैदा है, 1/4 कप दूध, 1/4 कप घी और 4 कप हम लोगों ने पानी का इस्तेमाल किया है। एकदम ठंडा पानी, एकदम चिल्ड पानी।
यहाँ पर मैं 1 नींबू का रस डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, नींबू का रस इसलिए डाला जाता है ताकि वो हमारे मैदे को और जो बाकी सब चीज़ें हमने इसमें डाल दिया उसको बाइंड करता है। और देखिए इस तरह का हमें बिल्कुल स्मूथ बैटर चाहिए, एक भी इसमें लंप नहीं होना चाहिए, एकदम फ्लोइंग, एकदम पानी जैसा हमारा बैटर रेडी होना चाहिए और ये एकदम चिल्ड बैटर होना चाहिए। एक हम फ्लैट सरफेस वाली कढ़ाई लेंगे जिसमें तेल गरम करने रखेंगे। यहाँ मैंने एक इस तरह की रिंग ली है जिसे घी लगा के ग्रीस कर दिया है और तेल में डाल देंगे। ये फ्रेंड्स हमारा बैटर है। मैं इसको बनाने के लिए एक ये जो जलेबी वाली बॉटल या सॉस वाली जो बॉटल आती है उसका मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आप डायरेक्ट चाहे तो चमचे से भी डाल सकते हैं, बट इससे थोड़ा इजी रहता है। मैं जो एक बार का बैटर मैं इसमें डाल देती हूँ और बाकी का बैटर मैं फ्रीज में रख दूंगी ताकि हमारा जो बैटर है वो एकदम ठंडा बना रहे। आप चाहें तो डायरेक्ट चमचे से भी डाल सकते हैं। ये देखिए हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। घेवर बनाने के लिए हमें एकदम बिल्कुल तेज गरम तेल चाहिए होता है। अब ये बॉटल को हम इतनी ऊंचाई से, काफ़ी ऊंचाई से हमें थोड़ा थोड़ा सा बैटर इसमें पोर करना है। एक बार आप बैटर डालेंगे, जब वो जाग बैठने लगे तब आपको दूसरा बैटर डालना है, फिर जाग जब बैठने लगेगी फिर आपको बैटर डालना है। इस तरीके से आपको ये तब तक करना है जब तक कि आपको लगे नहीं कि उनमें सब आपका मिड में जगह जो होती है वो बहुत कम रह जाएगी बैटर डालते डालते। आपको तब तक ये प्रोसेस करना है। करीब आपको 20 से 25 बार इसमें बैटर डालना है, तब जाके आपका एक अच्छी थिकनेस का घेवर बनकर रेडी होगा। ये देखिए अगर मिड में अगर आपको जगह लगे नहीं है तो आप उसको हल्का सा चाकू की हेल्प से थोड़ा सा बीच में जगह बना सकते हैं और फिर आप उसमें बीच में सेंटर में एकदम बैटर पोर करें। सेम चीज आप चम्मच से भी कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारी जाली बहुत अच्छे से बनने लगी है और मिड में जैसे जैसे जगह कम होती जाएगी हमारा घेवर मोटा होता। ये देखिए कितना अच्छे से हमारा बन गया। मैं थोड़ी सी जगह बीच में बना देती हूँ, फिर हम इसमें बैटर पोर करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी सफिशिएंट सा ये साइज़ बन गया है, बट ये फिर भी अभी पतला है। आप चाहें तो इसको और मोटा भी, मतलब और थिक बना सकते हैं और बैटर इसमें डाला जा सकता है। बस मैं इसको जो साइड्स हैं उसको लूज़ कर देंगे और हमारा जो घेवर है उसे हम निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा घेवर बिल्कुल रेडी है। इसे हम निकाल लेते हैं। कुछ देर हम इसे तेल पर ही रोक के रखेंगे ताकि एक्सेस ऑयल इसका निकल जाए। यहाँ मैंने एक छलनी ली है, नीचे एक थाली रखी है, इस पे हम घेवर रखेंगे ताकि जो भी एक्सेस ऑयल है वो नीचे थाली में चला जाए। इसी तरह से फ्रेंड्स हम अपना दूसरा घेवर भी रेडी कर लेंगे। देखिए जाग सेटल होगी, आप और बैटर डालें। जैसे जैसे जाग सेटल होती जाए आप और बैटर डालते हैं। पिछला मेरा घेवर थोड़ा पतला था, इसे हम थोड़ा थिक बनाएंगे तो हम इसमें थोड़ा ज़्यादा बैटर इस्तेमाल करेंगे। एक घेवर को सिकने में करीब आपका बनने में करीब 8 से 10 मिनट का समय लगता है और इतने बैटर में से इस साइज़ के करीब 6 घेवर तैयार होते हैं। जो नाप मैंने आपको बताई है उस नाप से आप इस साइज़ के 6 घेवर बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, घेवर बनाना आसान है। अगर आप उसको प्रॉपर टेक्निक रखते हैं तो आपके बहुत अच्छे घेवर बनकर तैयार होते हैं। बस ध्यान रहे आपका तेल अच्छा गर्म हो, आपका बैटर एकदम ठंडा हो, एकदम चिल्ड हो। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा घेवर भी सिक चुका है। हम थोड़ा सा तेल ऊपर से डाल देते हैं ताकि ऊपर से अच्छे से सिक जाए। उसके बाद साइड्स लूज करके हम इसे भी निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा दूसरा घेवर भी बनकर रेडी है। इसे भी हम थोड़ी देर तेल पे रोक लेंगे ताकि एक्सेस ऑयल निकल जाए। और फ्रेंड्स, मेरा एक्चुअली ये रिंग प्रॉपर घेवर वाला नहीं है, ये मिड से थोड़ा मुड़ा हुआ है, इसलिए हमारा घेवर ज़्यादा मोटा नहीं बन पाता है। आप प्रॉपर घेवर वाला रिंग लेंगे, मोल्ड लेंगे तो आपके मोटे घेवर बनेंगे। ये देखिए इसको भी हमने निकाल लिया है अपनी नेट पे और आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट इसमें जाली हमारी बनी है। ये लीजिए फ्रेंड्स, एक घेवर मैं विदाउट रिंग विदाउट मोल्ड बनाती हूँ, तो कढ़ाई में वही सेम प्रोसेस आपको करना है। अभी हम कोई रिंग या मोल्ड नहीं रख रहे हैं, डायरेक्ट कढ़ाई में कर रहे हैं। इस समय भी हमारी जो फ्लेम है वो तेज ही है, तेज फ्लेम पे ही हमें इसे करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे कढ़ाई वाला घेवर भी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी रिंग आई है। बट ये घेवर भी हमारा ज़्यादा मोटा नहीं बनेगा क्योंकि जो कढ़ाई का सरफेस है वो घुमा हुआ है। आपको प्रॉपर अगर मोटा घेवर बनाना है तो आप किसी भगोने या पतीले में बनाएं जिसका तला मोटा हो और ऊंचाई अच्छी हो, तो उसमें आपका एकदम मोटा घेवर बनकर तैयार होगा। मेरे पास था नहीं, इसलिए मैंने आपको रिंग और कढ़ाई में दिखाया।
ये घेवर भी हमारा सिक गया है, इसे भी हम निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स, पतीले वाला जो घेवर है उसका एक वीडियो मैंने अपने फेसबुक पे अपलोड किया हुआ है, आप चाहें तो आप वहाँ से देख सकते हैं। अब हम घेवर के लिए जो चाशनी बना लेते हैं। चाशनी के लिए मैंने 1 कप यहाँ पर चीनी ली है और इसमें आधा कप हम यहाँ पर पानी का इस्तेमाल करेंगे और इसे हमें अच्छे से उबलने देना है तेज आंच पर, जब तक कि इसमें एक तार ना बनने लगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी चाशनी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है, आप इसे चेक कर लीजिएगा। आपको एक तार या एक तार से थोड़ी सी ऊपर उस तरह की हमें चाशनी चाहिए। और वैसे आप एक तार की बनाएंगे, थोड़ा इसको ठंडा करेंगे तो ये और गाढ़ी होती है। बस हमारी चाशनी रेडी है, हम गैस इसको बंद कर देंगे। और मैं यहाँ पर आज इलायची पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ, थोड़ा सा हम इलायची पाउडर डालेंगे। आप चाहें तो इलायची को दरदरा कूट के या खड़ी इलायची भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। बस अभी इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। जब ये हल्का सा गुनगुना रह जाएगा तब हम इसे अपने घेवर पे डालेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक थाली ली है, उस पर एक कटोरी रखी है और उसके ऊपर हमने अपना घेवर रखा है। और उसके बाद हम अपनी जो चाशनी है वो डालेंगे, ताकि जो भी एक्सेस चाशनी हो, एक्स्ट्रा चाशनी हो, वो आपके नीचे आ जाएगी। अगर आप डायरेक्ट करेंगे तो आपके घेवर बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा और वो सौगी सा हो जाएगा। तो इसलिए हमें इसमें ज़्यादा चाशनी नहीं डालनी है। आप इस तरीके से रखेंगे तो जितनी घेवर को ज़रूरत होगी चाशनी की वो सोख लेगा और एक्स्ट्रा जो चाशनी है वो आपकी सारी नीचे थाली में आ जाएगी। बस इसी तरह से हमें अपने सारे घेवर पे चाशनी तैयार डाल देनी है। और फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे 3 घेवर में चाशनी, इसी तरह से ये जो हमारा कढ़ाई वाला घेवर है इस पे भी हम डाल देंगे। और फ्रेंड्स, ये अभी तो मैं फिलहाल सिर्फ ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो इस पर रबड़ी डाल सकते हैं, रबड़ी वाला घेवर और भी स्वाद लगता है। और रबड़ी की रेसिपी मैं आपको ऑलरेडी सिखा चुकी हूँ, आप इसमें रबड़ी डालें और ये और भी स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा घेवर कितना परफेक्ट जाली है, बहुत अच्छा घेवर बनके तैयार हुआ है। और फ्रेंड्स, ये सूखे घेवर आप रखकर अपना में एयरटाइट बॉक्स में रखें, आप करीब 1 महीना तक उसे स्टोर कर सकते हैं। फिर जब भी आपका मन हो आप चाशनी बनाएं, डालकर खाएं, बहुत अच्छे लगते हैं। और ये घेवर बहुत स्वादिष्ट होते हैं, आप चाहे ऐसे बनाएं चाहे रबड़ी वाला बनाएं, बहुत अच्छा बनता है। बस थोड़ी से टिप्स ध्यान रखेंगे तो आप इतना अच्छा घेवर बना पाएंगे। आई होप फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी, तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।